हेलो व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज का वीडियो है एक बजाज इंडक्शन पर जिसका मॉडल नंबर है ICX न्यू। ये एक मैकेनिक भाई हमको दिया है, उनके पास ये डेड आया था जिसका IGBT शॉर्ट हो चुका था। वो IGBT लगा लिया है, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम क्रिएट हुआ है जो उनसे हो नहीं पाया, इसलिए वो मेरे पास लेके आया। देखिए, आपको दिखाते हैं। देखिए, ये ऑन हो रहा है, बर्तन सेंस करने का आवाज़ भी आ रहा है, लेकिन इसमें बर्तन हीट नहीं कर रहा है। देखिए, बर्तन सेंस कर रहा है लेकिन बर्तन हीट नहीं कर रहा है। अगर हमारे एम्पियर मीटर पर देखा जाए तो देखिए, इसमें कोई भी एम्पियर नहीं ले रहा है, ठीक है। लेकिन बर्तन सेंस करने का आवाज़ आ रहा है, बर्तन सेंस कर रहा है, नो हीटिंग का प्रॉब्लम आ रहा है। तो आज इसी फॉल्ट को रिपेयर करके दिखाएंगे, तो बने रहे वीडियो में। तब तक हम लोग इसका बैक टॉप कवर को खोल लेते हैं और मिलते हैं इंट्रो के बाद। हेलो व्यूअर्स, इंट्रो के बाद एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारी चैनल पर। ये देखिए, इंडक्शन का पूरा PCB को खोल के बाहर निकाल लिए हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसमें वोल्टेज चेक करेंगे। तो ये रहा इसका पावर कॉर्ड, इसको हम लोग सीरीज बोर्ड में लगाते हैं। ये देखिए, ऑन होने का आवाज़ हो गया। मीटर को हम लोग DC रेंज में लेते हैं, ठीक है। ये ब्लैक प्रोब को हम लोग नेगेटिव में रखते हैं और इसका IGBT का कलेक्टर पर 300 से ऊपर का वोल्टेज होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए, 312 वोल्टेज आ रहा है, यानी यहाँ का वोल्टेज ठीक है। और हम लोग अब चेक करेंगे ये कॉइल के इनपुट और आउटपुट में लगा रेजिस्टेंस जो है उसमें कम से कम 1 से 1.5 वोल्टेज चेक करेंगे लास्ट वाला में। तो ये देखिए, ये आउटपुट है। तो देखिए, इसमें 1.072 बन रहा है, यानी इधर का रेजिस्टेंस सब ठीक है। अब हम लोग चेक करेंगे इनपुट वाला, ये वाला रेजिस्टेंस। देखिए, यहाँ के ये यहाँ तक आता है। देखिए, इसमें भी एक एक वोल्टेज बन रहा है, यानी इनपुट और आउटपुट का फीडबैक ठीक है। अब हम लोग इसमें हाई वोल्टेज और लो वोल्टेज का वोल्टेज चेक करेंगे, जो IC के 9 नंबर पिन और 13 नंबर पिन में जाता है, ठीक है। तो ये डीप वाला IC है, ये डीप वाला IC है। एक छोटा SMD में रहता है। तो छोटा वाला में 9 नंबर में आपका वोल्टेज रहता है 3.3 वोल्ट, लेकिन यहाँ ये बड़ा वाला IC में डीप में 1.5 वोल्ट बनता है, 1.5 बनता है। देखिए, आपको दिखाते हैं। देखिए, 1.47 यानी 1.5 वोल्ट बन रहा है। और 13 नंबर पिन में आपका 3.3, जस्ट इसका उल्टा बनता है SMD में। ये सब वोल्टेज ठीक है। तो हमारा प्रॉब्लम क्या कहाँ पर है? देखिए, आपका सेंसर का भी वोल्टेज चेक करते हैं। देखिए, एगो सेंसर IGBT सेंसर यहाँ पर, यहाँ भी 5 वोल्ट होना चाहिए, ठीक है, 4.4। और एगो यहाँ है, यहाँ पर भी है, यानी ये भी वोल्टेज ठीक ठाक है। तो हमारा और बहुत सारा चीज़ चेक करेंगे। तो व्यूअर्स, हमने ये पूरा रेजिस्टेंस और ये ट्रांजिस्टर लगा हुआ, इसको सब चेक कर लिए हैं। ये ओके बता रहा है, फिर भी हमारा प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, ज्यों का त्यों बना हुआ है। तो अब हम लोग करेंगे क्या? तो हम लोग का शक जाता है ये माइक्रो कंट्रोलर IC पर कि ये पल्स नहीं दे रहा है, या तो ये जो मैकेनिक भाई हमको दिया था वो इसका IGBT चेंज किया है, या तो शक जाता है इस IGBT पर। तो सबसे पहले हम लोग इसका IGBT को चेंज करके देखेंगे। ऐसे तो नॉर्मली चेक करेंगे तो इसका रीडिंग सही है बताएगा। ये देखिए, इसको मीटर को डायरेक्ट रेंज में लेते हैं। देखिए, कलेक्टर टू एमीटर का रीडिंग देखिए सही बताएगा, इधर शॉर्ट भी नहीं बता रहा। देखिए, गेट पॉइंट में, ठीक है।
लेकिन फिर भी हम लोग जब सब कुछ ओके है तो आखिर काम क्यों नहीं कर रहा है, तो फिर हम लोग एक बार इस IGBT को चेंज करके देखेंगे। ठीक है, IGBT को निकालते हैं और दूसरा IGBT लगा के चेक करते हैं। तो चलिए इसका IGBT को खोल लेते हैं। चलिए इसका IGBT को चेक करते हैं। तो ये रहा इसका कलेक्टर और ये रहा इसका एमीटर। देखिए इसमें वोल्टेज बता रहा है, इधर से भी कोई रीडिंग नहीं आ रहा है, गेट पॉइंट में तो ये शॉर्ट नहीं बता रहा है। ठीक है, यानी मीटर से टेस्टिंग कर रहे हैं तो ये IGBT मेरा सही है, लेकिन हम लोगों का शक है कि ये IGBT सही सलामत काम नहीं कर रहा है, इसका गेट काम नहीं कर रहा है, गेट ओपन हो चुका होगा। देखिए एक दूसरा IGBT लेते हैं बढ़िया वाला, तो देखिए इसमें चेक करते हैं तो उसी तरह का रीडिंग आएगा। ठीक है, देखिए ठीक है, तो इसको लगाते हैं, इसको अभी साइड करते हैं और इसको लगाते हैं। थोड़ा सा हीटिंग कंपाउंडर मार लेते हैं, हीटिंग कंपाउंडर। ये सब ओल्ड IGBT है, ओरिजिनल है, बहुत अच्छा चलता है। आप अपना लोकल मार्केट से इसको खरीद सकते हैं, मिल जाता है। अब इसको सोल्ड कर लेते हैं। ठीक है, बढ़िया से सोल्ड कर लीजिएगा। ठीक है, अब इसको टेस्ट करते हैं। इस पर बर्तन चढ़ाते हैं। ये एक एक्स्ट्रा पैनल मेरे पास है, इसी को अभी लगाते हैं, टेस्ट करते हैं कि मेरा बर्तन सपोर्ट कर रहा है कि नहीं। ठीक है, चलिए ये रहा, देखिए IGBT जो इसको पावर देते हैं। देखिए ऑन हो चुका है। अब इसमें देखिए सीरीज बोर्ड मेरा बिलिंग कर रहा है। देखिए देखिए, ठीक है। अब इसको डायरेक्ट में देते हैं तो देखिए गर्म होना चालू हो गया। चूँकि आपको ऑफ करके आपको इसमें दिखाते हैं, एम्पियर मीटर में दिखाते हैं।
तो ये देखिए, इसको हम ऑन करते हैं। ये देखिए एम्पियर मीटर में देखिए ये गर्म करना शुरू कर दिया, ठीक है।